أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بولاية أمير المؤمنين إمام حسين عليه السلام. ٹی وی کے آن لائن پروگرام معرفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف میں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور ہمارے جتنی بھی نشریات ہیں ان کو آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں جادو ٹی وی، روکو ٹی وی، امیزون فائر ٹی وی اور ایپل ٹی وی کے ذریعے سے. ہماری گفتگو کا محور اور ہماری گفتگو کا جو مرکز ہے اور جو موضوع گفتگو ہے وہ معرفت امام زمانہ علیہ السلام ہے. یعنی اس دور کی جو سب سے بڑی ضرورت ہے امام علیہ السلام کی معرفت، اس کے اوپر ہم گفتگو کر رہے ہیں اور آج 107 نمبر قسط میں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کے ہمارے مہمان ہیں ڈاکٹر عباس مہدی صاحب لکھنؤ سے. انشاءاللہ العزیز ان سے سوالات جوابات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں اور ان کے علم اور اطلاعات سے استفادہ کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ڈاکٹر صاحب، خیریت سے انشاءاللہ؟ جی الحمدللہ. مولا آپ کو سلامت رکھے. سب سے پہلے تو امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے اور امام حسین علیہ السلام میڈیا گروپ کی طرف سے آپ کی نہایت ہی ممنون اور مشکور ہے کہ آپ نے ہمیں خدمت کا موقع دیا اور ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور انشاءاللہ مومنین بھی آپ کے علم اور اطلاعات سے استفادہ فرمائیں گے. شکریہ. میں بھی سب سے پہلے امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے ممبران کا اور اس چینل کا بے حد شکر گزار ہوں اور ممنون ہوں کہ انہوں نے ہم کو موقع دیا کہ ہم یہاں پہ اس پلیٹ فارم پہ کچھ کہہ سکیں، کچھ بول سکیں. اور یہ تو مولا علی کا قول ہے کہ بولو تاکہ تم پہچانے جاؤ. سبحان اللہ. تو میں تو بہت زیادہ ہی شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ موقع فراہم کیا تاکہ میں اپنے کچھ قلیل علم سے جو ہے لوگوں کو کچھ فائدہ پہنچا سکوں. مولا آپ کو سلامت رکھے، مولا آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. ڈاکٹر صاحب، سوال سب سے پہلے والا سوال ظاہر ہے کہ جو ہماری نیو جنریشن ہیں، بچے ہیں، انہی کے متعلق آپ کی خدمت میں پہلا سوال رکھنے جا رہے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو، ظاہر ہے کہ جو بچے ہیں ان کو ہمارا ہر ایک والدین اور جو بھی لوگ ہیں معاشرے میں کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کی ٹھیک طریقے سے اصلاح کی جائے تاکہ آئندہ میں وہ ایک اچھا اور ایک مفید شخصیت بن سکے. تو سوال یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو کیسے دین کی طرف رغبت دے سکتے ہیں، ان کو کیسے دیندار بنا سکتے ہیں، اس پر اگر آپ وضاحت فرمائیں. بے شک آج کے اس زمانے کے لحاظ سے بہت ہی اچھا سوال آپ نے جو شروع کیا ہے، اس پہ میں کچھ باتیں کہنا چاہوں گا کہ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ کسی بھی چیز کی جو شناخت ہوتی ہے، وہ اس کی جو پہچان ہوتی ہے، وہ اس کے اندر، انسان کے اندر وہ کیا کمالات ہیں اسی سے اس کی شناخت ہوتی ہے. بچے سماج کا، مذہب کا، سوسائٹی کا ایک بہت ہی بڑا رکن ہے. جو بھی بچے، جب بچے گھر میں آتے ہیں، جب بچہ سب سے پہلے ماں کی آگوش میں آتا ہے، تو وہاں سے اس کی جو تعلیم کا سلسلہ ہے وہیں سے شروع ہو جاتا ہے. تو اب ضرورت یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو دیندار کیسے بنا سکیں. اس میں والدین کا بہت بڑا رول ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو کیا بتا رہے ہیں، ہم کیا سکھا رہے ہیں، ہم اپنے آپ کو کس طرح سے ان کے سامنے پیش کر رہے ہیں، کیسے اپنے آپ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. کیونکہ دیکھیے، پیشے سے میں ایک ڈاکٹر ہوں اور میں ایک سائیکیٹرسٹ ہوں. ہمارے پاس بھی بہت سارے پیرنٹس آتے ہیں اپنے بچوں کو لے کے. کیوں؟ بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ ان کے بچے کسی نہ کسی غلط عادتوں میں یا ایک جو ماں باپ کی امیدیں ہوتی ہیں اس پہ نہیں اتر پاتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ والدین تھوڑا پریشان ہوتے ہیں اور وہ اس کے لیے جستجو میں لگ جاتے ہیں. سو ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو شروع سے تھوڑا تھوڑا دین کی طرف ان کو مائل کرتے رہیں. اور اس کے لیے ضروری یہ ہے
कि हम अपने बच्चों को शुरुआत से ही, ये ज़रूरी नहीं है कि बच्चा किसी मकतब में जाए, किसी हौजा में जाए या किसी बड़ी यूनिवर्सिटी में जाए, लेकिन जो हमारा घर है, हमारे घर का जो माहौल है, वो बच्चों को एक बहुत ही अच्छा जो है वो दीन का रास्ता दिखा सकता है, अगर वालिदैन इस पे थोड़ा सा वक्त निकालें। ये जाहिर है कि आज के इस मसरूफियत के दौर में हमारे लिए बहुत बार ये मुश्किल हो जाता है कि हमारी जो दुनियावी ज़रूरियात हैं, हम उसमें इतना ज़्यादा मुलव्विस हो जाते हैं कि सही हम अपने बच्चों पे वक्त बहुत कम दे पाते हैं। जी, और वो आज की डेट में ये बहुत ही बड़ा ड्रॉबैक कह लीजिए है सही कि बच्चे जब पेरेंट्स से थोड़ा अलग होने लगते हैं, जब पेरेंट्स उनको वक्त नहीं दे पाते, तो जाहिर है बच्चे तो बच्चे हैं, उनको जिस चीज़ में इंटरेस्ट आता है, जो चीज़ें उनको अच्छी लगने लगती हैं, वो उसमें ज़्यादा अपना वक्त बिताने लगते हैं। सही तो हमें चाहिए ये कि हम शुरुआत से ही डे वन से अपने बच्चों को दीनी तालीम की तरफ थोड़ा सा माइल करें, जो उनको दुनियावी तालीम हासिल करना है या जो भी एक पेरेंट्स का जो उनका एक एम है, टारगेट है, बेशक आप उस पे जाइए। दुनियावी तालीम बहुत ज़रूरी है, लेकिन साथ साथ अगर बच्चा उसके साथ साथ दीनदार है, उसके साथ साथ उसका जो नफ्स पाकीज़ा है, जी उसके किरदार अच्छे हैं, तो ये बच्चा एक रोशन बच्चा होगा किसी भी ज़माने में। तो हमें चाहिए कि हम डेली अपने बच्चों को दीन की कुछ कुछ बातें बताते रहें। सही कुरान आयात, एक दो छोटे छोटे आयात हैं, उनको हम बता के उसके तर्जुमे को बताएं, कुछ अहादीस बच्चों को हमको बतानी चाहिए। सही उसके अलावा जब हम किसी भी जैसे मजहबी किसी भी प्रोग्राम में हम जाएं, तो हम अपने बच्चों को कोशिश करें कि साथ में लेके जाएं, क्योंकि जी बच्चा जब जाएगा, वहाँ देखेगा, माहौल देखेगा, तो उस पर एक अलग इम्पैक्ट पड़ता है बच्चों पे। सही और उसके अलावा ये ज़रूरी है कि हम अपने घर में कैसा माहौल रख रहे हैं, हम बच्चों के सामने किस तरह से पेश आ रहे हैं। बच्चे जो होते हैं, पेरेंट्स उनके लिए, बच्चों के लिए एक रोल मॉडल की तरीके से होते हैं, सही और एक अच्छी पेरेंटिंग में इसका एक बहुत बड़ा रोल है। तो हम जिस तरीके से अपने आप को रिप्रेजेंट करेंगे, बच्चा वही चीज़ें सीखेगा। और जब हम धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा बच्चों को फीड कराते रहेंगे, तो बच्चा जब एक अपने कमालात की उम्र पे पहुंचेगा, तो जाहिर है कि वो हमेशा मजहब से जुड़ा हुआ होगा, उसको कम से कम मजहब के बेसिक नॉलेज, बेसिक कॉन्सेप्ट उसको पता होंगे, सही और वही बच्चा आगे चल के एक दीनदार बच्चा, और जिसकी दुनिया भी कामयाब हो सकती है और आखिरत भी कामयाब हो सकती है। सही जी डॉक्टर साहब, आपने भी फरमाया कि जाहिर है कि वालिदैन जो है वो बच्चे के लिए रोल मॉडल साबित होते हैं, जिसको कहा जाए कि नमूना जो होता है, क्योंकि जैसे वालिदैन हो गए अक्सर बेशक एक काफ़ी असर होता है उसमें, और आप खुद चूंकि इन चीज़ों में ज़्यादा महारत रखते हैं और बेहतर जानते हैं, तो अगर मैं सवाल कुछ इस तरह कर लूँ तो बेहतर होगा, ताकि ये मसला जी मज़ीद भी मोमिनीन के लिए और लोगों के लिए ये मसला थोड़ा वाज़े हो जाए कि बच्चों की तरबियत में वालिदैन का किस हद तक रोल होता है, इस पर अगर आप वजाहत फरमाएँ। बेशक, बहुत ही अच्छा सवाल आपने पूछा। हम सभी जानते हैं, ऐसा इसमें कोई बहुत नई बात नहीं है, कि बच्चों की तरबियत में वालिदैन का सबसे बड़ा रोल होता है। सही और आप देखिए कि जो आज के इस दौर में, चूंकि जब जहां एक न्यूक्लियर फैमिली का कॉन्सेप्ट आ गया है, और पेरेंट्स जो है यूजुअली वर्किंग है, ऐसे में बच्चे बहुत निग्लेक्टेड हो जाते हैं। जी तो मैं तो इसमें मेरा ये कहना ये है कि बच्चों की तरबियत में वालिदैन का बहुत ही बड़ा रोल होता है, और ये जिम्मेदारी भी है वालिदैन की कि सही वो अपने बच्चों की एक अच्छी तरबियत करें। जी क्योंकि कहीं ना कहीं मैंने ये सुना है कि जब बच्चा पैदा होता है, तो वो अपने साथ दो हक लेके आता है। जी वो दो हक क्या है? एक ये कि उसका एक अच्छा सा नाम रखा जाए, सही वालिदैन की ये जिम्मेदारी है, और जी दूसरा हक ये होता है कि उसकी एक आला तालीम उसको हासिल हो। जी तो बच्चा, और इसीलिए शायद पैगंबर इस्लाम की जो हदीस है कि इल्म हासिल करो महज से लेके लहज तक, जी यानी बच्चा जब सबसे पहले आगोश मादर में आता है और अपनी कुव्वते बसारत से वो कुछ देखना चाहता है, तो उसको माँ का चेहरा दिखाई देता है, जी और वहीं से एक तरह से जो नमूना हम पेश करना चाहते हैं कि बच्चे को वहीं से पेरेंट्स एज ए मॉडल अपने आप को पेश कर सकते हैं। जी तो अच्छी तरबियत
के लिए एक अच्छे वालिदैन का भी होना बहुत ज़रूरी है, और हमको चाहिए कि अपने बच्चों की अच्छी तरबियत के लिए कुछ चीज़ों का खासा ख्याल रखें। जैसा मैंने पहले ही कहा कि मैं एक पेशे से डॉक्टर हूँ, साइकेट्रिस्ट हूँ, जी हम लोगों के पास आजकल चाइल्ड सेक्रेटरी का एक बहुत बड़ा स्कोप है, जिसमें अक्सर ये होता था कि बच्चों की बहुत सारी छोटी छोटी जो परेशानियां होती थी वो नेग्लेक्टेड रहती थी, आमतौर से उसको एड्रेस नहीं किया जाता था। जी तो बच्चों में ये सब चीज़ें जो आती हैं उसकी कहीं ना कहीं वजह कुछ इन माहौल का होता है, जिसमें पेरेंट्स का कि उनके साथ अच्छी बॉन्डिंग नहीं हो पाती है, या पेरेंट्स उतना वक्त नहीं बच्चों को दे पाते हैं, इसलिए जो उनकी तरबियत है, जो उनकी अपब्रिंगिंग है, वो वालिदैन के अलावा दूसरों के ऊपर डिपेंड हो जाती है। जी तो उसमें बच्चा जिसके साथ ज़्यादा वक्त बिताएगा, जिसके साथ रहेगा, उससे जो देखेगा वही चीज़ें बच्चा आमतौर से सीखता है। सही तो मैं तो एज ए डॉक्टर ये सजेस्ट ये कहना चाहूँगा यहाँ पे, और बहुत ही जोर देके ये कहना चाहूँगा कि वालिदैन को ये चाहिए कि अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी से कुछ ना कुछ हिस्सा अपना 24 घंटे में थोड़ा सा वक्त ज़रूर निकालें और अपने बच्चों के साथ उस वक्त को बिताएं, उनके साथ कोशिश ये करें कि इंटरेक्ट करें। और यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें और बताना चाहूँगा बिस्मिल्लाह कि एक अच्छी पेरेंटिंग के लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं। जी आमतौर से मतलब हम लोग इस तरह की चीज़ों पे डिस्कस कम करते हैं। सही हर वालिदैन ये समझते हैं कि मैं अपने बच्चे की जो परवरिश कर रहा हूँ वो मैं बहुत अच्छी कर रहा हूँ, लेकिन शायद ये ऐसा ज़रूरी नहीं है। बहुत सारी चीज़ें हम दूसरों से देख के सीख लेते हैं, जो हमारे साथ हुआ वही हम दूसरों के साथ करने लगते हैं, जो पड़ोसी के यहाँ हो रहा है वही हम करने लगते हैं, लेकिन हमको ये समझना चाहिए कि एक अच्छी पेरेंटिंग क्या है। और उस अच्छी पेरेंटिंग में आपको अगर लिटरेचर में जाएंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, लेकिन यहाँ मैं कुछ खास अहम बातों को यहाँ पे पेश करना चाहूँगा, जी जिसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चे की अच्छी पेरेंटिंग में कि हम बच्चे की ज़्यादातर जो अच्छी चीज़ें हैं उस पर ज़्यादा ध्यान दें, सही हम बच्चे की जो नेगेटिव चीज़ें हैं, जो ख़राब चीज़ें हैं, उसको ज़्यादा हाईलाइट हमको नहीं करना चाहिए। सही ये एक तरह की बिहेवियरल थेरेपी कह लीजिए हो जाती है, कि जब अगर हम अच्छी चीज़ों पे ज़्यादा तवज्जो देते हैं तो बच्चा उन चीज़ों को ज़्यादा करता है, जी जब हम नेगेटिव चीज़ों को ज़्यादा फ़रोग देंगे, तवज्जो देंगे, तो बच्चा उन चीज़ों को ज़्यादा रिपीट करता है। सही है क्योंकि बच्चे को ये नहीं पता सही क्या है गलत क्या है, ये तो वालिदैन हैं या हम लोग हैं जो बच्चे को ये बताते हैं कि सही क्या है गलत क्या। तो हमको चाहिए कि हम बच्चे की जो अच्छी चीज़ें हैं उस पे ज़्यादा तवज्जो दें। दूसरी चीज़, बच्चों को हमको ये सिखाना चाहिए कि वो दूसरों की जो ज़रूरियात हैं उसका भी ध्यान रखें। सही ये चीज़ें हैं कि जब आप किसी दूसरे की ज़रूरियात को ध्यान रखते हैं, दूसरे की हेल्प करते हैं, तो उससे एक आपको एक खुशी महसूस होती है। ये बच्चों में भी ऐसा होता है, जब सही वो उनके अंदर ये सलाहियत आती है तो उनके अंदर एक अलग खुशी महसूस होती है। जी आमतौर से हम बच्चे जब गलती करते हैं तो डांटते हैं, सही लेकिन साइंस ये कहती है कि बच्चों को डांटना नहीं चाहिए, अच्छा क्योंकि उनको अच्छे और बुरे का इल्म नहीं है। तो हमको उनको अच्छे और बुरी चीज़ों को बताना चाहिए, ना कि डांटना चाहिए। सही बच्चों को उन कुछ ना कुछ उनकी जिम्मेदारियां देना चाहिए, जी जो उनकी एज के हिसाब से, उनके उम्र के लिहाज से जो जिम्मेदारी है उसको देना चाहिए। बहुत बार ऐसा होता है जी कि वालिदैन बच्चों के वो काम करने लगते हैं जो बच्चे का काम है, नहीं करना चाहिए। सही आपका ये है कि बच्चों का जो काम है वो बच्चों को ही करना चाहिए, वालिदैन को उसको नहीं करना चाहिए। जी और इसमें कुछ पॉइंट्स और हैं जो मैं यहाँ बताना चाहूँगा, जी जैसे वालिदैन को आपस में एक अच्छा रिश्ता बना के रखना चाहिए। सही अगर वालिदैन का रिश्ता आपस में अच्छा है, वालिदैन की अंडरस्टैंडिंग आपस में अच्छी है, जी तो बच्चे के ऊपर उसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट जाता है, सही एक अलग ही असर उसका होता है। जी बच्चों की को तालीम की राह में ज़्यादा उनको मोटिवेट करना चाहिए, उनको फैसिलिटेट करना चाहिए कि बच्चे इल्म की राह में ज़्यादा आगे बढ़ें। वो कोई ऐसा काम ना करें जो बच्चे खुद
मतलब कि खुद नहीं कर सकते हो। सही इसके अलावा और भी कुछ चीजें हैं कि जैसे हमको ये चाहिए कि बच्चों के अंदर कुछ थोड़ा सोशल स्किल्स जिसको हम कहते हैं वो पैदा करने की कोशिश करनी चाहिए, उसमें बच्चों की मदद करनी चाहिए कि सोशल स्किल कैसे पैदा की जाती है, सही लोगों के साथ कैसे मिलना है, आपको कैसे कोई आ जाता है उससे कैसे बात करनी है, समाज में कैसे रहना है, ये चीजें बहुत ही जरूरी हैं। सही और बच्चों के अंदर अक्सर ये होता है कि जब बच्चे छोटे होते हैं तो उनके अंदर एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी होती सही है, तो जो ये इनसिक्योरिटी है वो बच्चों के अंदर नहीं होना चाहिए, और वो तभी होगी जब पेरेंट्स उनके अंदर उनके करीब रहेंगे, उनसे एक अच्छी बॉन्डिंग होगी, उनको ये इंश्योर करेंगे कि हम आपके साथ हैं, तो इससे बच्चों के अंदर जो फीलिंग ऑफ इनसिक्योरिटी है वो नहीं होगी। सही जी और उसके अलावा भी बहुत सारे पॉइंट्स लिटरेचर में आपको मिल जाएंगे जिन पे हमको अमल करना चाहिए कि एक हम अच्छे बच्चे की अच्छी परवरिश कर सकें। सो कहीं ना कहीं मैं इन सब बातों के ज़ायल में ये कहना चाहता हूँ कि जो पेरेंट्स का रोल है वो बहुत ही अहम और बहुत बड़ा रोल है जी एक बच्चे की अच्छी परवरिश के लिए। सही। एक सवाल यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा कि जहर है कि बच्चों को उनसे जब इंसान वादा करता है किसी चीज़ का तो वो उनको देना चाहिए, तो बस अवकात ऐसा भी होता है कि बच्चे किसी ऐसी चीज़ की डिमांड करते हैं जो मसलन पेरेंट्स जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकते और देना भी होता है। तो इस हालत में क्या करना चाहिए कि बच्चा भी मुतमईन हो जाए और जाहिर है कि वो वालिदैन जो है उनको भी तकलीफ ना हो उस चीज़ को लेने के में। यस, ये अक्सर ऐसा हो जाता है कि जी बच्चे कुछ ऐसी चीज़ों की ख्वाहिश कर लेते हैं जो शायद वालिदैन के इम्कान में नहीं है, जी लेकिन इस सूरत में हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम बच्चों को फौरन इमीडिएटली उसको डांटे नहीं, उसको झिड़के नहीं, बल्कि उससे हमको इसको टालने की कोशिश करनी चाहिए। सही बच्चों को, चूंकि क्या होता है, बच्चे उनका जो जहन होता है बहुत जल्दी वो फ्लक्चुएट करता है, जी अभी कुछ चीज़ें देख रहे हैं शायद वो उनको पसंद आ गई, हो सकता है थोड़ी देर के बाद उनके जहन से वो बात निकल जाए, कुछ दूसरी चीज़ पे उनका जहन चला जाए, सही तो हमको उसको इमीडिएटली या फौरन उसको डांटना या मना नहीं करना चाहिए, सही बल्कि उसको टालने की कोशिश करनी चाहिए। और बच्चा जब थोड़ा सा रिलैक्स मूड में हो जी तो हम उसको अपनी बात को समझा सकते हैं कि सही बेटा ये चीज़ आपके लिए अभी बेहतर नहीं है, या जी ये अभी हमारी मतलब हमारे इम्कान में नहीं है, हम जी इस चीज़ को अभी नहीं अफोर्ड कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें होती, कभी कभी फाइनेंशियली ये आदमी उस चीज़ को नहीं अफोर्ड कर सकता है, या सही हो सकता है पेरेंट्स को लगता हो कि ये चीज़ अभी इस एज में या इस मौके पे बच्चे के लिए कहीं ना कहीं नुकसानदेह साबित हो जाए, जी तो इन सूरतों में हमको डायरेक्ट मना ना करके बल्कि उसको टालना चाहिए। और बच्चा जब थोड़ा अच्छे मूड में हो तो आप उसके साथ बैठ के उसको उस चीज़ों को जब डिस्कस करेंगे, उसको एक्सप्लेन करेंगे अच्छे से, तो डेफिनेटली बच्चा इस बात को अच्छे से समझेगा और इसको तस्लीम करेगा। जी एक सवाल डॉक्टर साहब ये है कि जाहिर है कि हम इस तरफ रहने वाले लोग हैं और हमारे बच्चों का जो मुकाबला है जाहिर है कि वो उस तरफ के मगरब के बच्चों के साथ है, लेकिन अगर हम देख लें तालीमी निज़ाम हमारे पास भी है उनके पास भी है, लेकिन वो बच्चे जो है बेशक वो ज़्यादा स्मार्ट होते हैं और ज़्यादा जो है उनकी ज़हनियत जिसको कहा जाए कि बाहोश किस्म के बच्चे होते हैं और हमारे बच्चे कुछ थोड़े से लूज़ होते हैं, तो इसकी क्या वजूहात है अगर इसको आप बयान फरमाएं। देखिए, अगर जहाँ तक ज़हानत और बाहोश होने की बात है, देखिए जो ज़हानत का ताल्लुक है वो सिर्फ किसी पर्टिकुलर एरिया से जी ताल्लुक नहीं रखता है सही कि फ़र्ज़ करिए कि इंडिया का बच्चा जो है कम ज़हीन है या अमेरिका का बच्चा ज़्यादा ज़हीन है। हाँ, सही ज़हन के लिए बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसमें सही सबसे बड़ा जो अहम रोल है, अहम जो रोल इसमें है जी वो है पेरेंट्स का, यानी सही जेनेटिक्स का जो रोल है।
है ना। और सही ये इस्लाम में भी इसीलिए ये कहा गया है रिश्तों को लेके कि जब आप रिश्ते तय करें तो एक ऐसे ऐसी जगह रिश्ता तय करें जहाँ इल्म का लेवल हो, या वो इसीलिए है ताकि जो आपकी जनरेशन हो वो अच्छी हो। तो अगर ये कहना कहीं से कि मगरिब के मतलब मगरिब के बच्चों की निस्बत हमारे यहाँ के बच्चे कम जहीन होते हैं, मुझे नहीं लगता कि ये स्टेटमेंट 100% सही है। सही बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि इसमें कोई मुबालिगा नहीं होगा कि जी कहा जाए कि हमारे बच्चे उनके बच्चों से ज़्यादा ज़हीन होते हैं, सही वजह ये है कि हमारे यहाँ जो बच्चों को जो सहूलतें फराहम होनी चाहिए, मुझे लगता है कि वो आमतौर से वो हम नहीं उन है। वो सहूलतें बच्चों को फराहम नहीं कर पाते हैं। सही उसके बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। जो मग़रिब का एक बच्चा है उसको एज अप्रोप्रिएट मतलब उम्र के लिहाज से जी जो ज़रूरियात हैं उसकी, जो सहूलतें हैं, जो वहाँ का कल्चर है, जो इन्वायरमेंट है, वो काफ़ी अपग्रेड है। तो सही जाहिर सी बात है जहाँ चीज़ें अपग्रेडेड होंगी, जहाँ अच्छी होंगी, आला पैमाने की होंगी, तो वहाँ बच्चे जो सीखते हैं वो अच्छी चीज़ें, आला चीज़ें सीखते हैं। हमारे यहाँ क्या है, हम बच्चों को वो शायद फैसिलिटी नहीं दे पाते। और आप देखें कि जो बच्चे अगर इन्हीं हालात से अगर जी उनको थोड़ा सा भी मदद मिल जाती है, थोड़ा सा भी उनको रास्ता कोई गाइड करने वाला मिल जाता है, तो ये बच्चे हमारे मग़रिब के बच्चों से कहीं आगे चले जाते हैं। जी और आप देखते हैं कि चाहे आप डॉक्टर्स को ले लीजिए, जी इंडियन डॉक्टर्स का हर जहाँ जी इनकी एक बिल्कुल इनका एक अलग मेयार है। बिल्कुल है और इवन दूसरी दूसरी जो दूसरे जो आप डिपार्टमेंट्स हैं या दूसरे शोबे हैं, आप उसमें भी देखें तो यहाँ के लोग ऐसा नहीं है कि पीछे हैं कहीं ना कहीं से। हाँ, ये ज़रूर है कि हम उनको वैसा माहौल नहीं दे पाते हैं और ना ही वो सहूलतें फराहम कर पाते हैं। मुझे लगता है कि शायद यही वजह है जी जिसको हम कह सकते हैं। सही जी, आपने फरमाया कि असर जो है वो माहौल का ही असर है। जाहिर है अगर सहूलियात और फैसिलिटीज़ बच्चों को दी जाए तो काफ़ी हद तक मसाइल हल हो सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, हमारा बेशक जो एक जाहिर है कि हम जिस मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, मज़हब शिया से, तो हमारा एक अकीदा है ज़हूर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम। तो इसके बेशक तरीके से भी आपसे एक सवाल कर लूं कि हम अपने बेशक बच्चों को कैसे ज़हूर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के लिए आमादा कर सकते हैं, इस पर भी अगर आप वजाहत फरमाएँ। बेशक हम मज़हब अहले शिया से ताल्लुक़ रखते हैं और हमारा ये अकीदा मुस्तहकम अकीदा है कि इमाम पर्दे गैब में है बेशक और इमाम ज़ुहूर फरमाएंगे। और जी हमारी हमें रोज़ शबो रोज़ यही दुआ होनी चाहिए और होती है कि जी इमाम का जल्द से जल्द ज़ुहूर हो। तो उसके लिए जैसा शुरुआत में ही हमने कहा था कि जब हम अपने बच्चों को दीनदार बनाने की बात कर रहे हैं, जी तो हम जब दीनदार बनाएंगे तो दीनदार बनाने के लिए हमको उनको दीनी बातें बतानी पड़ेंगी, और साथ ही साथ हमको जब हम दीनी बातें उनको बताएंगे तो ये भी बताना तो ज़रूरी है कि हम जिस दौर में जी रहे हैं, हम जिस दौर में सांस ले रहे हैं, इस दौर में हमारा जो हाकिम है, हमारा जो इमाम है, वो कौन है। क्योंकि कुरान करीम में भी बहुत ही बहुत सारी जगहों पे बरजस्ता ये आयत है कि अल्लाह ने इस रूए ज़मीन को कभी भी अपने किसी नुमाइंदे से खाली नहीं रखा है। सुभान अल्लाह तो जैसा हम बिल्कुल पढ़ते आए हैं, जो हमने देखा तो नहीं है कि 1,24,000 अंबिया आए, उसके बाद इमामत का सिलसिला, जो बिल्कुल हमारा अकायद है कि बेशक इमामत का सिलसिला शुरू हुआ, और उसी इस्मत की कड़ी में जो हमारी 12वीं कड़ी है, जो हम ये मानते हैं कि वो इमाम अभी पर्दे गैब में हैं, बेशक हिकमते खुदा बंदी और मसलहतन इमाम गैब में है और वो इमाम का जहूर होगा। तो बेशक हमें बच्चों को इमाम के ज़िंदगी के बारे में, उनके जो कमालात हैं, उनके जो औसाफ हैं, उसके बारे में, इमाम के बारे में हमें अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा उनको बताना चाहिए। उनकी बहुत सारे जो अहादीस हैं जिसमें ये जिक्र हुआ है, हमारे अइम्मा ने, सारे अइम्मा ने अपने दौर में इमाम हुज्जत के बारे में बयान फरमाया है कि बेशक हमारा आखिरी कौन होगा। और बेशक इवन यहाँ तक भी हदीसों में आया है कि उनका नाम नहीं लेना चाहिए, उनको अलकाब से पुकारना चाहिए। तो बेशक जाहिर है कि जब हम बच्चों को इन सारी बातों के बारे में बताएंगे
तो बच्चे उस चीज को एक्सेप्ट करें, क्योंकि आज की जो जनरेशन है बच्चे, उसमें पहले क्या होता था कि हम लोगों को कुछ बता दिया जाता था तो शायद हम लोग इतने कह लीजिए कि वहां तक हमारा जहन नहीं पहुंचता था, या हम शर्म की वजह से या किसी वजह से हम आम तौर से सवालात नहीं करते थे। लेकिन जो आज की जनरेशन है, बच्चे आज आपसे हमसे हर चीज के बारे में सवाल करते हैं। हम अगर उनसे कुछ बताएंगे, जो भी चीज बताएंगे, तो वो उसको एविडेंस बेस्ड चाहते हैं। जी आज की जो जनरेशन है वो हर चीज को एविडेंस बेस्ड चाहती है कि आप सबूत के साथ बताएं। तो जाहिर है हमारे पास जो सबूत हैं वो कलामे इलाही है, जो उससे उसमें तो किसी को कोई एतराज नहीं है, और फिर बिल्कुल हदीसे पैगंबर है, अइम्मा के अकवाल हैं। हम इसकी रोशनी में अपने बच्चों को ज्यादा से ज्यादा ये बात बताएं, उनको जब हम सुनाएंगे बताएंगे तो डेफिनेटली ये बच्चे इमाम के, इन बच्चों को भी इमाम की मारिफत होगी, उनके जब कमालात को उनकी, और उसके अलावा भी जो हमारे बहुत सारे उलमा तारीख में है कि बहुत सारे ऐसे उलमा गुजरे हैं जिन्होंने इमाम से बरजस्ता मुलाकात की है। वो अपने मुश्किलों को, अपनी प्रॉब्लम्स को उनसे शेयर भी करते थे, उनसे मुस्तफीद भी होते थे। बेशक तो अगर हम इन वाकयात को बच्चों के सामने पेश करें तो बच्चे भी उसकी तरफ, उनकी रग़बत बढ़ेगी और उनके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा मारिफत पैदा होगी। जी जी किबला, एक सवाल डॉक्टर साहब और है कि जाहिर है कि एक तरफ हमारे पास दीन के तरवीज के लिए और दीन की तबलीग के लिए उलमा का सिलसिला है, तो उलमा के बेशक अलावा जो दूसरे हजरात हैं और ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों से रखने वाले लोग हैं, जैसे माशाल्लाह आप डॉक्टर है, एक इंजीनियर है या दूसरे हैं, टीचर्स हैं, तो इन लोगों की जी दीन की तरवीज के लिए क्या जिम्मेदारियाँ हैं, इस पर अगर आप वजाहत फरमाएँ। नहीं, बेशक हम जिस दौर में जी रहे हैं, उलमा के अलावा हमारी भी एक फर्दन फर्दन हर इंसान की अपनी जिम्मेदारी है। कोई इंसान ये नहीं कह सकता कि ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है। उलमा अपना काम बखूबी कर ही रहे हैं जी और उनको अल्हम्दुलिल्लाह करना भी चाहिए, और हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम इस जमाने गैबत में अपने इमाम को, हमेशा अपने इमाम को आवाज़ दें, उनको याद करें। जी बल्कि हमारी जो हम अपने लेवल पे कर सकते हैं, सही मतलब इंडिविजुअली या फर्दन फर्दन जो हम अमल अंजाम दे सकते हैं, जी उसमें हमको ये चाहिए कि हम शबो रोज़ अपने इमाम को याद करें। हमारा बेशक ये दस्तूरुल अमल हो जाना चाहिए कि कोई भी दिन हमारा हजरत की याद से खाली न जाए। हमारी जब सुभान सुबह अल्लाह हो, हम सुबह को उठें तो जिक्र इलाही के साथ हजरत को याद करें, और जब सोने के लिए जाएं तो भी हजरत को याद करके ही सोएं, ताकि हर वक्त हमारे सीने में ईमान का जो नूर है वो जगमगाता रहे। नमाज के बाद दुआ करें तो हमारी जिम्मेदारी है कि हम सबसे पहले अपने आका और इमाम की हिफाजत और उनके जल्द अज जल्द जहूर की दुआ करें, क्योंकि इमाम हुक्म खुदा से गैबत में है। लिहाजा हमको कभी ये शिकवा भी, हमारे पास कभी मुश्किलें आ जाती हैं तो हम कभी कभी जबान से शिकवा करने लगते हैं कि अभी तक इमाम का जहूर नहीं हो रहा है और इतनी परेशानी आ रही। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हमको शिकवा भी नहीं करना चाहिए, और इसके अलावा हमको, हम जिस लेवल पे हैं, हमको अपने माल से इमाम की मदद करनी चाहिए। जैसे कि हमारी जो जिम्मेदारी है कि सहमे इमाम जो है खुम्स की अदायगी हम वक्त से करें, अपने माल से इमाम की मारिफत के लिए हम जो कुछ कर सकते हैं, जहाँ भी खर्च कर सकते हैं, किसी को हम तालीम दिला सकते हैं, किसी बेसहारे की हम मदद कर सकते हैं, किसी गरीब के लिए हम मददगार साबित हो सकते हैं, तो हमको इन चीज़ों में ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। जी और इमाम की जो सिफात हैं, उनके जो कमालात हैं, उसको हमको पढ़ना चाहिए और उसको ज़्यादा से ज़्यादा हम दूसरों को पहुँचाएँ। इसके अलावा भी बहुत सारी हमारी जिम्मेदारियां हैं। अगर हम साहिब इस्तेतात हैं, हमारे अंदर इतनी इस्तेतात है, तो हमको ईदे कुर्बान के दिन इमाम की नियाबत में कुर्बानी करनी चाहिए। हम बेशक हज कर सकते हैं इमाम की नियाबत में, ज्यारत कर सकते हैं, और इसके अलावा हम उम्रा कर सकते हैं। मुश्किल वक्त में हमको इमाम को वसीला बनाकर अल्लाह से दुआ करनी चाहिए, लोगों को इमाम की मारिफत के लिए हमें आमादा करना चाहिए, और उसके लिए तभी हो सकता है जब हम लोगों से एक
हुस्ने सुलूक के साथ मिलें, उनसे अपनी बात को रखें और अपने इमाम के जो औसाफ़ हैं, जो उनके कमालात हैं, जो उनकी क्वालिटीज़ हैं, उनके जो उलूम हैं, हम लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचाएँ, तो शायद हम अपनी कुछ ना कुछ अपनी जिम्मेदारी को पूरा करने में कामयाब होंगे। जी आखिरी साहब डॉक्टर आखिरी सवाल डॉक्टर साहब की खिदमत में पेश करूं कि जाहिर है कि हमारी जिम्मेदारियों में से एक जिम्मेदारी ये है कि हम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की लोगों को मारिफत कराएं, तो हम कैसे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की मारिफत लोगों को करा सकते हैं और लोगों को कैसी रग़बत दिला सकते हैं, इस पर अगर आप वजाहत फरमाएं। हाँ देखिए, मारिफत एक ऐसा एतकादी मसला है कि ये एक हमारा अकीदा है। हम कहते हैं कि हमने इमाम को देखा नहीं, हमने किसी इमाम को नहीं देखा, हम जिस दौर में हैं इमाम तभी से पर्दा गैब में हैं, तो हमारा ये अकीदा है कि इमाम हैं और हमारी हम मारिफत उनकी हासिल उनसे करीब होने की कोशिश करते हैं कि उनके जो उनके जो अकवाल हैं, उनकी जो अहादीस हैं, उनके बयानात हैं, और इमाम जो चाहते हैं अगर हम उसको करें तो शायद हम इमाम से ज़्यादा करीब हो सकते हैं। देखिए, मारिफत के बारे में अगर मैं कहूँ कि वो मारिफत तो एक ऐसी है जैसे जिस्म के लिए रूह होती है, जी माशाल्लाह ठीक है, इसलिए कहा गया कि इंसान के जो एतेकादात हैं अगर वो दुरुस्त हैं तो उसके दूसरे आमाल भी दुरुस्त होंगे। जी सही तो पैगंबर इस्लाम की बहुत सारी मशहूर हदीस हैं जिसमें फरमाया गया है कि जो शख्स अपने ज़माने के इमाम को पहचाने बगैर मर जाए उसकी मौत कुफ्र की मौत होती है। अल्लाह बेशक और पैगंबर इस्लाम से ले के हर इमाम ने अपने दौर में अपने ज़माने के इमाम को पहचानवाने के कोशिश की है, पहचानवाने के लिए कहा है कि अपने ज़माने के इमाम को पहचाने, तो बेशक हम ये मारिफत दूसरों तक तभी पहुंचा सकते हैं जब हम खुद अपने अंदर थोड़ा इमाम की मारिफत रखते हों और उन्हीं कमालात और उन्हीं औसाफ को हम जब लोगों को बयान करें, उनके जो उनकी क्वेरीज हैं, जो उनके सवालात हैं, हमको उनको बखूबी उसको जवाब देना चाहिए, उसको हमको सबूत और एविडेंस के साथ उसको जब हम लोगों को बताएंगे, उनको उसका जवाब देंगे, तो शायद लोगों के अंदर भी इमाम की मारिफत ज़रूर होगी और इंशाअल्लाह उनके कमालात को सुन के कोई भी ये इनकार नहीं कर सकता कि ये इमाम के कमालात नहीं हैं। इंशाअल्लाह तो हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम जितना भी हो सके लोगों से कनेक्ट होने की कोशिश करें जी और जो भी जिस दौर में जो तरीका है कनेक्ट होने का लोगों से, सही हमको उसको अपनाने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। जी हमको बस यही हमको ध्यान रखना चाहिए, हम जो भी करें वो एक खुलूस नीयत के साथ और एक पाकिजगी नफ्स के साथ अगर हम कोई काम कर रहे हैं तो बेशक इसमें अल्लाह की भी मदद होगी इंशाल्लाह और हम अपने मकसद में कामयाब भी होंगे। इंशाल्लाह डॉक्टर साहब नहायत ही आपके ममनून और मशकूर है, अपने कीमती अवकात में से ये वक्त आपने मोमिनीन के लिए वक्फ कर दिया। आप मौला आपके तौफीकात खैर में इजाफा फरमाएं और एक दफ़ा फिर भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी की तरफ से आपके नहायत ही ममनून और मशकूर है कि नहायत ही मुहिम और नहायत ही अहम टॉपिक पे आपने गुफ्तगू फरमाई। मौला के हिफ्ज़ अमान में रहें और आप करबलाए मुकद्दसा में आपके लिए हम दुआगो है और आपसे भी बेशक, इल्तिमास दुआ करते हैं। शुक्रिया। नहीं शुक्रिया, शुक्रिया बहुत बहुत। मैं भी इमाम हुसैन टीवी का और तमाम मेम्बरान का और तमाम सामेईन का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपना वक्त देकर इन बातों को सुना और शायद वो इससे कुछ मुस्तफीद होंगे, जिसमें उसमें मुझे भी कुछ सवाब का मैं भी हकदार हो जाऊँगा। तो इंशाल्लाह एक बार फिर मैं इमाम हुसैन टीवी का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका फराहम किया कि मैंने अपनी बात को यहाँ पे रख सकूँ। सलामत वस्सलामु अलैकुम रहें वरहमतुल्लाह। जी किबला। शुक्रिया। खुदा शुक्रिया हाफिज़। फ़ी अमान शुक्रिया, अल्लाह। खुदा फ़ी अमान हाफिज़। अल्लाह। जी ये थे हमारे साथ डॉक्टर अब्बास मेहदी साहब, जो कि डॉक्टर थे, नफ्सियात के माहिर नफ्सियात और सेकेस्ट्रेट थे। इन्होंने बहुत अच्छी गुफ्तगू फरमाई और
जिस तरीके से इन्होंने इन नुकात के ऊपर इशारा फरमाया, तो ये बहुत ही बेहतर है कि हम औलाद की भी सही तरीके से तरबियत कर सके। और आज का दिन जो है वो एक रिवायत के मुताबिक शहादत हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, जिसको हज़रत शरीकतुल हुसैन सलामुल्लाह अलैहा भी कहते हैं, हज़रत इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ फूफी, अंत आलिमा गैर मुअल्लिमा, यानी एक आप एक ऐसी आलिमा है कि जिसने गैर मुअल्लिमा, जिसका कोई उस्ताद नहीं होता, यानी आपने जो इल्म आपके पास है वो ऐसे है जैसे कि आपका कोई उस्ताद ही नहीं, यानी गोया इल्म इलाही का के मालिक। बहुत बड़ी शख्सियत है, इतनी बड़ी शख्सियत कि जिसका कोई अंदाज़ा तक नहीं कर सकता। यानी आज अगर इस्लाम है तो इस बीबी की बरकत है। आज जो मजहबी शिया की हम तरवीज कर रहे हैं, हम बैठे हैं, ये बीबी की बरकत है। वो एक साहिब किताब ने क्या खूब कह दिया कि अगर हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ना होती तो करबला ना होता। यानी करबला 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 में ही रह जाता अगर हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ना होती। तारीख गवाह है, कुछ बहनें हैं, उन बहनों में से एक हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा है। फरमाते हैं ये बहनें जिन्होंने अपने भाइयों के लिए वतन छोड़े, उसमें से पहला नाम मरहूम मजलसी फरमाते हैं रिवायत बिहार में के मुताबिक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन, जिसका नाम कलीमा या कुलसूम लिखा गया है। फरमाते हैं कि इन्होंने अपने भाई मूसा के लिए वतन को छोड़ा। और एक बहन हज़रत अली इब्न मुसर्रज़ा अलैहिस्सलाम की बहन है, हज़रत मासूमा कुम सलामुल्लाह अलैहा। ये ऐसी बीबी है जिसने मदीना से खुरासान की तरफ आज़म सफ़र हुई, अल्लाह अकबर, और कुम में जब पहुंची है तो वहाँ इनकी शहादत हुई है। क्या अजीम बहन है। और एक बहन है हज़रत सैयद शुहादा की बहन, हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। इन्होंने क्या किया, इन्होंने मदीना से करबला की तरफ आई और करबला से शाम तक पहुंची। भाई से इस कदर मोहब्बत थी कि जब तवारीख में लिखते हैं कि जब काफिला करबला तक पहुंच गया और वहां इमाम ने हुक्म दिया कि बीबियों के खैमों को नीचे नस्ब किया जाए, चूंकि रिसालत नामूस रिसालत है, नामूस खुदा है, तो इनके खैमों को नीचे रखा जाए। लेकिन बीबी ने फरमाया नहीं, मेरे खैमे को ऊपर रखा जाए। मैं कहता हूँ शायद हो सकता है कि बीबी ने इस वजह से कह दिया हो, चूंकि अपने भाई से मोहब्बत इतनी थी कि ये चाहती थी कि हमेशा मैं अपने भाई को देखती रहूं, मैं देखती रहूं कि मौला इमाम हुसैन अलैहि सलाम इस टाइम क्या कर रहे हैं। बड़ी मोहब्बत है। ये वही लोग समझ सकते हैं जिनकी बहनें होती हैं, जिन बहनों के भाई होते हैं। हजरत बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, जिसको शरीकतुल हुसैन भी कहते हैं, अजमत इतनी ज्यादा है। शरीका क्यों कहते हैं, चूंकि अपने भाई के साथ हर काम में शरीक थी। शरीकतुल हुसैन सलामुल्लाह अलैहा। तो बीबी ने अपना खैमा हत्ता ऊपर रखा था ताकि बीबी अपने भाई को देख सके, अल्लाह अकबर। और यही वजह थी कि जब कोई भी करबला में शहीद हो जाते थे तो मौला खुद मैदान में जाते थे, लाशें को उठाने के लिए खुद मैदान में जाते थे। जब बीबी ये देखती थी तो आवाज देती थी, है मेरे भैया, क्या मुसीबत आपके ऊपर आई है।
तो ये अजमत है शरीकतुल हुसैन। रिवायत में वारिद हुआ है तकीउद्दीन इब्राहिम अपनी किताब अल मिसबाह के अंदर इस रिवायत को लेके आते हैं। बहुत अजीब रिवायत है। क्या गम है अहले बैत के, क्या मुसीबत है अहले बैत की। इसी वजह से तो इमाम सज्जाद ने फरमाया, किसी ने पूछा मौला आपको सबसे ज्यादा मुसीबत आपको किस जगह पे पहुंची, तो इमाम ने तीन दफा तकरार किया, फरमाया अश्शाम अश्शाम अश्शाम। शाम में ऐसी कौन सी मुसीबत थी कि इमाम फरमाते हैं, तीन दफा तकरार करते हैं अश्शाम अश्शाम अश्शाम। रिवायत तकीउद्दीन अपनी किताब अल मिसबाह में लिखते हैं, फरमाते हैं रसूल का एक सहाबी था बिनामे सहल इब्ने साद। सहल इब्ने साद नकल करते हैं कि मैं आज़म में ज़ियारत बैतुल मुकद्दस हुआ और मेरा गुजराव शाम से हुआ। जब मैं शाम में पहुंचा तो एक अजीब सरजमीन थी, मैंने देखा कि सरजमीन बड़ी जरखेज है, बड़ी अच्छी हवा है, बहुत अच्छी फिजा है, लेकिन उसके साथ साथ मैं ये देखता रहा कि शायद लोगों को देखा कि एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे हैं, जवानों ने नए कपड़े पहने हुए हैं, ख्वातीन पुश्ते बाम है, छत के ऊपर है, तबल बजा रहे हैं। तो मैंने पूछा, मैंने किसी से यह अपने आप में गुमान कर लिया कि शायद हो सकता है शामियों की कोई ईद का दिन हो जो मुझे पता ना हो। तो मैंने वहां किसी एक शख्स से पूछा, मैंने पूछा कि क्या आज शामियों का कोई ईद का दिन है, तो उसने मुझे कहा ऐ शेख आप कौन हैं। तो मैंने कहा मैं सहाबी रसूल हूँ, सहल इब्ने साद हूँ, मैंने रसूल से बहुत सारे अहादीस सुने हैं, और ये शख्सियत सादे सी शख्सियत थी जिन्होंने गदीर के लिए गदीर की गवाही दी थी अमीर अल मोमिनीन अलैहि सलाम की। उन 17 अफराद में से एक ये सहल इब्ने साद थे, सहल इब्ने साद। तो सहल ने उस शख्स से कहा कि मैं साद हूं, मैं रसूल का सहाबी हूं, अमीर अल मोमिनीन का सहाबी हूं। तो ये शख्स देख के कहता है कि ऐ सहल आप तो इतने बामारिफत हैं, लेकिन मुझे आप ये बताओ कि आज क्यों जमीन क्यों शक नहीं हो जाती कि ये लोग उसमें धस जाए, आज आसमान से खून की बारिश क्यों नहीं होती। तो सहल ने हैरत से कहा कि ऐ शख्स ऐसा क्या हुआ। तो शख्स देख के कहता है ऐ सहल आज अहले बैत के काफले को शाम लेके आ रहे हैं और अहले बैत के साथ साथ इमाम हुसैन का सर इराक से शाम यजीद के लिए हदीये के तौर पे लेके आ रहे हैं। तो सहल कहते हैं कि मैंने बड़ा ताज्जुब किया और मेरे ऊपर ऐसा इस्तेरार तारी हुआ कि मैं फौरन वहां से हिला, लेकिन मैंने उनसे पूछा कि ऐ शख्स ये काफला कहां लेके जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा बाबे सात पे। बहुत अजीब। तो मैं फौरन साथ कहते हैं कि मैं फौरन गया बाबे साथ की तरफ, और जो ही वहां मैं पहुंचा तो देखा कि कुछ कुफर के, कुछ जलाल के कुछ झंडे नमूदार हुए, और मैंने देखा कुछ नेजों के ऊपर कोई सर भी है। और जब मैंने मौला इमाम हुसैन अलैहि सलाम के सर को देखा तो मैंने देखा कि उसकी शबाहत कुछ इस तरीके से थी कि मैंने ये सोचा, एक दफा मैंने सोचा कि ये मोहम्मद रसूल अल्लाह का सर है। अल्लाह अकबर। तो ये यहाँ पे पहुंचे तो मैं वहां गया और कुछ बीबियां भी साथ थी, कुछ मुखदरात भी साथ थी। तो मैंने उनसे पूछा, मैं एक बीबी के पास गया, मैंने कहा बीबी आप कौन है, तो उन्होंने कहा मैं सकीना बिनत हुसैन हूं, मैं सकीना बिनत हुसैन हूं। तो या तो ये कहना था बीबी का, मेरा दिल एक दफा लर्ज उठा। तो उन्होंने मुझसे पूछा ए शेख आप कौन है, तो मैंने कहा मैं आपके जद का सहाबी हूं, मेरा नाम साद है, मेरा नाम सहल इब्ने साद है, मैंने आपकी जद से बड़े अहादीस सुने हैं। तो बीबी ने कहा कि ए साद क्या हो सकता है कि आप थोड़ा सा इन लोगों को कह दें कि नेजों को थोड़ा सा आगे लेके जाए, तक चूंकि ये हुजूम जो है वो इस कदर है कि यहाँ पे हमें तकलीफ है। आप यहीं से अंदाजा लगाएं कि ये शराफत का घराना है, ये शराफत का घराना है। आखिरी वक्त में भी उनको यही सोचा कि ये शख्स जो है यहाँ से नेजे थोड़े से आगे जाएंगे तो कम से कम ये लोग आगे चले जाएंगे और यहाँ जो मुखदरात और बीबियां हैं कम से कम ये यहाँ पर रह जाएंगे।
तो साद ने कहा कि मैंने वो शख्स के पास गया जो हामिल था, जिसने नेजा उठाया था। मैंने उनसे कहा कि ऐ शख्स, आप 400 दीनार ले लीजिएगा और नेजे को आगे लेके जाएं। तो ये है अहले बैत की मजलूमियत, और हमें हर वक्त अहले बैत के गमों में गमी करनी चाहिए और दुआ करनी चाहिए कि इमाम जल्द जल्द ज़हूर फरमाए। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलीयकल फरज।